वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त ज़हूर इकबाल। आज हम विज़िट करने आए थे तुर्खम बॉर्डर का और रास्ते में हमें एक पुल नज़र आई जिसमें से 2 दफ़ा एक ही बार गुजरा जाता है और मैंने सोचा कि आपके साथ वीडियो शेयर कर दूं। आइए मैं आपको इस जगह की सैर कराता हूं।